अरे, उंगलियां मत चटकाओ, आर्थराइटिस हो जाएगा या फिर उंगलियां टेढ़ी हो जाएंगी। क्या आपने भी ये मिथ सुना है? ये बिल्कुल गलत है। देखिए, उंगलियां चटकाने से कोई आर्थराइटिस नहीं होता। आर्थराइटिस के अपने कारण होते हैं। तो ये उंगलियां चटकाने से ये आवाज आती क्यों है? इन आवाज का कारण होता है कि अपने जॉइंट्स के बीच में साइनोवियल फ्लूइड होता है। साइनोवियल फ्लूइड्स में कुछ बबल्स होते हैं, जो गैस के बबल्स होते हैं। जब हम इसको उंगलियों को चटकाते हैं तो ये गैस के बबल फूट जाते हैं, जिसकी वजह से अपने को ये वॉइस सुनाई देती है। इसका आर्थराइटिस से कोई रिलेशन नहीं है। तो इस मिथ को आगे ना बढ़ाइए और जब भी कोई आपको ऐसा मिले तो उसे अवेयर कीजिए। थैंक यू।